Good morning everyone. Today we will discuss about another topic, that is limiting family size. 1951 में family welfare program start किया गया था, जिसका एक object है small family norms. Norms means होता है standard. तो promotion of small family norms. तो हम small family norms को कैसे maintain कर सकते हैं? Population control can be achieved by the promoting small family norms. Population small family norms को promote करके हम population को control किया जा सकता है. The difference in family size can make a tremendous difference in birth rate. The small family norms were promoted by the slogan Do Ya Then Bas in the year 1970 because of three child family model. 1970 में small family के rules को three child family model के कारण Do Ya Then Bas slogan के through promote किया गया था कि children जो होते हैं या तो दो होने चाहिए या एक या दो बस. In 1980, campaign was sons or daughter, two will do, or second child after 3 years. 1980 में एक campaign अभियान चलाया गया था, sons या daughter दो ही होने चाहिए, चाहे वो male हो या female, and दोनों के बीच में difference जो है वो 3 years का difference होना चाहिए. These slogan were achieved small family. The emphasis is still to adopt small family. Various ways can be adopted to achieve and promote small family norms. So first is family welfare programs. Next is family planning methods. Mass communication ke through bhi kar sakte hain. Next is information, education and communication. Registration of eligible couple, target couple. Who have two to three living children to be directed family planning methods. Involvement of health education institution for promotion of small family. Next is empowering the woman. तो इसमें first आ जाएगा family planning method. Family planning. Family planning क्या होता है? Introduction इसका देखते हैं. Family planning is the practice of controlling the number of children and the intervals between their births, particularly by means of contraception or voluntary sterilization. Family planning जो है वो children के number को control करने और उनके birth के बीच का जो interval है उसको regulate करने की एक practice होती है contraceptive and voluntary sterilization के through. Next step, family planning means having only the number of children you want and only when you want to have them. The purpose of family planning to limit the number of children in the family and to delay or postpone for some time before having children. Next ho jayega definition. Definition kya hota hai ki it is defined as the way of thinking and living that is adopted voluntarily upon the basis of knowledge, attitudes and responsible decisions by individuals and couples in order to promote the health and welfare of the family group and thus contribute effectively to the social development of a country. Family planning जो है वो एक थिंकिंग एंड लिविंग लाइफ का एक वे है, जिससे फैमिली ग्रुप की हेल्थ एंड वेलफेयर को प्रमोट करने के लिए इंडिविजुअल और कपल्स के थ्रू नॉलेज, एटीट्यूड्स एंड रिस्पॉन्सिबल डिसीजन के बेस पर अपनी इच्छा से अडॉप्ट किया जा सकता है एंड इस तरह से एक कंट्री के सोशल डेवलपमेंट में इफेक्टिवली कॉन्ट्रीब्यूशन होता है अकॉर्डिंग टू WHO इन 1971. नेक्स्ट है मेथड्स ऑफ फैमिली प्लानिंग. फैमिली प्लानिंग के कौन कौन से मेथड्स होते हैं? तो फर्स्ट अपन देखते हैं नेचुरल फैमिली प्लानिंग. नेचुरल फैमिली प्लानिंग मेथड्स डू नॉट इंटरफेयर विद द हेल्थ ऑफ पर्सन एंड दिस डू नॉट हैव एनी काइंड ऑफ साइड इफेक्ट. दिस इज ओनली मेथड विच आर 100% इफेक्टिव एंड सेफ. तो नेचुरल फैमिली प्लानिंग जो मेथड्स होता है उससे पर्सन की हेल्थ पर इंटरफेयर नहीं होता है और ना ही कोई भी साइड इफेक्ट होता है. तो इसके कौन कौन से टाइप्स होते हैं? दीज आर मेनली थ्री टाइप्स ऑफ नेचुरल मेथड्स. फर्स्ट हो जाएगा एब्सिटेंस,
नेक्स्ट हो जाएगा कोइटस इंटरप्शन और विड्रॉल मेथड्स। नेक्स्ट थर्ड है लैक्टेशन एमिनूरिया मेथड LAM। लैक्टस एमिनूरिया मेथड क्या हो जाएगा, ये ब्रेस्ट फीडिंग कराने वाली जो वुमेंस होती है उनके लिए फैमिली प्लानिंग का एक मेथड होता है। ये 6 मंथ तक प्रेगनेंसी के अगेंस्ट नेचुरल प्रोटेक्शन प्रोवाइड करता है। ब्रेस्ट फीडिंग जो है वो ओव्यूलेशन को सप्रेस करता है और इस मेथड का यूज़ जो है वो वुमेंस कर सकती हैं जो अपने बेबी को डे एंड नाइट ब्रेस्ट फीडिंग करवाती हैं। नेक्स्ट मेथड आ जाएगा बायोलॉजिकल मेथड। इट इज़ वेल नोन दैट प्रेगनेंसी इज पॉसिबल ओनली इन द क्रिएशन पीरियड ऑफ अ मेंस्ट्रुअल साइकिल एंड देयरफॉर इट इज़ बेटर टू अवॉइड सेक्सुअल कॉन्टैक्ट ड्यूरिंग दैट पीरियड। द वुमेन इज फर्टाइल ओनली फॉर 100 to 120 hours ड्यूरिंग अ मंथ। दिस पीरियड इज़ नोन एज विंडो फर्टिलिटी पीरियड। Avoiding sexual intimacy during this period pregnancy can be avoided. To determine the window of fertility several methods are used such as तो बायोलॉजिकल में कौन कौन से मेथड्स हो सकते हैं, कैलेंडर मेथड, टेम्परेचर मेथड हो सकता है एंड म्यूकस एंड सर्वाइकल मेथड यूज़ कर सकते हैं। कैलेंडर मेथड के थ्रू भी, टेम्परेचर के थ्रू भी एंड म्यूकस एंड सर्वाइकल के थ्रू भी। नेक्स्ट आ जाएगा केमिकल मेथड। केमिकल मेथड जो होता हैव स्पर्मिसिडल इफेक्ट। स्पर्मिसिडल इफेक्ट मीन्स किल द स्पर्म्स इनसाइड द वेजाइना। स्पर्मिसाइड्स जो होते हैं वर्क बाय किलिंग स्पर्म्स एंड मेकिंग स्पर्म्स अनेबल टू मूव टूवर्ड्स द एग। नॉनऑक्सिनॉल 9 इज द कॉमनेस्ट स्पर्मिसाइड्स विच इज यूज इन दीज प्रोडक्ट्स। द स्पर्मिसाइड्स आर इफेक्टिव फॉर अबाउट 45 to 60 minutes. These are put into the vagina before intercourse. The main types of chemical methods used are as follows. कौन कौन से methods होते हैं chemical method में, तो first होता है forms, next होता है vaginal tablets, third है gels, jellies and creams, next हो जाएगा films. तो first अपन देखते हैं forms. Forms में क्या होता है, ये aerosol के रूप में use होती हैं with the immediately before coitus and are inserted into the vagina with a special syringe, जैसे डेल्फेन सीरेंज। नेक्स्ट हो जाएगा वेजाइनल टैबलेट्स, इसे पैसेरीज भी कहते हैं और दीज आर इंसर्टेड इनटू द वेजाइना। एग्जांपल हो जाएगा इसका डबल चेक। नेक्स्ट हो जाएगा जेल्स, जेलीज एंड क्रीम्स। ये क्या होते हैं, ये भी कॉन्ट्रासेप्टिव स्कैप्स में स्प्रेडिंग के लिए यूज़ की जाती हैं। इसमें एग्जांपल हो जाएगा ड्यूरेक्स, ड्यूराजेल, जाइनॉल 11 जेली हो जाएगा एंड ऑर्थो क्रीम हो जाएगी, ठीक है। नेक्स्ट हो जाएगा फिल्म्स। फिल्म्स में क्या होता है, वेजाइनल कॉन्ट्रासेप्टिव पिल्स होती हैं। ये वेजाइना में प्लेस्ड क्लियर फिल्म्स का एक छोटा सा स्क्वायर होता है। वेजाइनल कॉन्ट्रासेप्टिव जो पिल्स होती हैं वो वेजाइना के अंदर जेल बन जाता है और इस जेल में स्पर्मिसिडल नॉनऑक्सिनॉल 9 होता है और ये स्पर्म्स को किल करने में हेल्पफुल होता है और प्रेगनेंसी को अवॉइड करता है। नेक्स्ट हो जाएगा मैकेनिकल मेथड। मैकेनिकल जो मेथड है इसमें मैकेनिकल कॉन्ट्रासेप्टिव मेथड जो है वो प्रिवेंट्स द स्पर्म एंड एग फ्रॉम मीटिंग टू ईच अदर। दीज डिवाइसेस कैन बी इंसर्टेड इनटू द वेजाइना टू प्रिवेंट इजेक्यूलेटेड स्पर्म फ्रॉम पासिंग थ्रू द सर्विक्स एंड एंटरिंग द वॉम्ब। देर आर नंबर ऑफ मैकेनिकल मैथड्स गिवन बिलो। मैकेनिकल मैथड जो होते हैं वो 2 types के होते हैं, एक बैरियर मैथड हो जाएगा, एक आयोडीज इंट्रायूटराइन डिवाइसेस। बैरियर मैथड में कौन कौन से हो जाएंगे, कॉन्डम हो जाएगा, डायफ्राम हो जाएगा, फैम कैप, लीफ शील्ड एंड स्पॉन्जेस। और कॉन्डम में कौन, मेल कॉन्डम और फीमेल कॉन्डम। फर्स्ट अपन देखते हैं मेल कॉन्डम। मेल कॉन्डम क्या होता है, ये लेटेक्स, पॉलीयूरेथेन और लैम्ब की स्किन से बने हुए होते हैं। इन्हें सिलिकॉन वाटर बेस्ड जेल या स्पर्मिसिडल के साथ में कोटेड किया जा सकता है। ये मेंस पेनिस पर फिट हो जाते हैं और सीमन को वेजाइनल एंट्री से रोक देते हैं। नेक्स्ट हो जाएगा, और मेल कॉन्डम जो है ये STD के स्प्रेड को कम करने में हेल्पफुल होते हैं। STD मीन्स सेक्सुअल ट्रांसमिटेड डिजीजेस। नेक्स्ट हो जाएगा फीमेल कॉन्डम।
फीमेल कॉन्डम कहता है, ये थिन पॉलीयूरेथ्रल थ्रेड शेप में होते हैं जो कि एक सॉक के रूप में बनता है। इसके ईच एंड पर फ्लेक्सिबल रिंग होती है और फीमेल कॉन्डम जो होता है वो एसटीडी स्प्रेड को रोक देता है। नेक्स्ट हो जाएगा डायफ्राम। डायफ्राम क्या है, ये एक सॉफ्ट लेटेक्स रबर डोम के शेप का होता है जो कि सर्विक्स को कवर करता है और सीमन को सर्विक्स में पहुंचने से प्रिवेंट करता है। ये एक स्पर्मिसाइड होता है जो डोम शेप्ड सिलिकॉन या लेटेक्स कप के फ्लेक्सिबल रिम के साथ में आउटर एज को कोट करने के लिए यूज़ किया जाता है। ये जो है 6 आवर्स बिफोर यूज़ होता है। नेक्स्ट हो जाएगा फैम कैप। फैम कैप जिसे अपन सर्वाइकल कैप भी बोलते हैं, ये क्या है, ये रबर की एक कैप होती है, रबर कैप होती है जो सर्विक्स को कवर करती है और स्पर्म को सर्विक्स में एंट्री से रोक देती है। नेक्स्ट हो जाएगा लीच शील्ड। लीच शील्ड क्या होती है, ओवल शेप्ड की होती है, ये भी सिलिकॉन रबर की बनी हुई होती है। स्पर्मिसाइड्स का यूज़ डिवाइसेस के अंदर कोटिंग के लिए किया जाता है। नेक्स्ट हो जाएगा स्पॉन्जेस। स्पॉन्जेस क्या होते हैं, ये प्रेगनेंसी को प्रिवेंट करने के लिए एक बैरियर की डिवाइस, बैरियर डिवाइस होती है। स्पॉन्ज को विनीगर या फिर ऑलिव ऑयल से डिप करके यूज़ किया जाता है। थैंक यू।